पत्रकार दोस्तों आप सबका आज यहाँ पे आकर हमारे किसान आंदोलन के महान शहीद शुभकर्ण की आज शहीदी समागम में आप सब ने आकर जिस तरह ये पूरे का पूरा प्रोग्राम पूरे देश के लोगों के पास पहुंचाने का प्रयास किया मैं आप सबका दोनों फोरमों की तरफ से धन्यवाद करते हैं बहुत बहुत शुक्रिया मेहरबानी आप सब सबकी देखिए आज का जो दिन था जिस तरीके तेरह तारीख से लेकर इक्कीस तारीख तक दोनों बॉर्डरों के ऊपर केंद्र सरकार के इशारे के ऊपर हरियाणा की बीजेपी गवर्नमेंट ने खट्टर गवर्नमेंट ने जिस तरीके के वहाँ पे लोगों के ऊपर हमले किए वो सब आप सबके सामने और उसका रिज़ल्ट है कि हमारा ये कर्ण शहीद हुआ और इससे भी बड़ी बात है कि हमारे आंदोलन के सहयोगी साथी लगभग पाँच छः के करीब ऐसे हैं जिनकी आंख चली गई है 400 से अधिक हमारे युवा हमारे वीर हमारे किसान भाई ऐसे हैं जो इंजर्ड हुए हैं 20 के करीब ट्रैक्टर तोड़े गए गाड़ियां फोड़ी गई हमारी वहां पे जो एम्बुलेंस की सहायता देने सहूलत देने के लिए कैंप्स थे वो सब उखाड़े दि, उखाड़ दिए गए उन सबका नुकसान किया ये आप सबके सामने है लेकिन ऐसे हालात में सबका मुकाबला जिस तरीके से शांतिपूर्वक ढंग से हमारे किसानों ने किया वो बात कमाल था लेकिन फिर भी शांतिपूर्वक ढंग से बैठे हुए हमारे किसानों के ऊपर शैलिंग होती रही और उनको शिकार बनाते रहे और पूरे इस घटनाक्रम को हमारा ये प्रोग्राम मैं पहले क्लियर कर दूं दिल्ली जाने का जो प्रोग्राम है वो एज इट इज़ है वो कभी ऐसा नहीं है कि हमारा दिल्ली जाने का हमने पीछे करेंगे या किया है लेकिन ये जरूर है कि सरकार को इसके साथ ऐसे हालात में सरकार को कैसे उसके उसको घुटनों के बाद लाना है उसके लिए कुछ रणनीति हमने तय की हैं वो ये है के जितने भी बॉर्डर्स अभी तक बैठे हैं जिन बॉर्डरों के ऊपर वहाँ पे हम अपना संख्या बल बढ़ाएंगे और जो दूसरे अदर बॉर्डर्स हैं उन बॉर्डरों के ऊपर भी किसानों की संख्या लाने का हम प्रयास करेंगे आगे बात ये तय की गई है कि 6 तरीक को जैसे ये सरकार बार बार ये कहती है कि आप शांतिपूर्वक ढंग से ट्रैक्टरों को छोड़कर चले जाइए मार्च वो जो उनका तरीका था उसके लिए छः तय की गई है कि पूरे देश के अदर स्टेटों से हमारे संगठन वो शांतिपूर्वक ढंग से बाई ट्रेन आए पैदल आए बाई बस आए बाई एयर आए उनको देखते हैं वहाँ पर बैठने देती है या मतलब सभी बातें करती है वो उस तरीके से आएंगे और 10 तरीक को दस, दस मार्च को सुबह बारह बजे से लेकर शाम के चार बजे तक पूरे भारत के अंदर ट्रेन का चक्का जाम करने का आवाहन पूरे देश के लोगों को हम करते हैं आपके चैनलों के माध्यम से और हम हमारी हमें उम्मीद है कि देखिए जिस तरीके जिस जगह पे आज हम बैठे हैं शुभ करण को सच्ची श्रद्धांजलि आप पूरे देश के किसानों की यही बनेगी कि उनकी आज शहादत के समय उनके श्रद्धांजलि समारोह के समय किया गया ऐलान उसको सफल करना आप सबकी जिम्मेदारी बनती है क्योंकि वो आंदोलन जो दिल्ली चलता आंदोलन स्थगित कर कर आए थे हम उस समय बाहर की स्टेटों के लोगों का कुछ उलंबा था कि भाई पंजाब वाले जा रहे हैं हमारी डिमांड्स पीछे रह गई हैं आज उसी आपकी डिमांड्स को लेकर आंदोलन फिर से शुरू है शहादतें हो रही हैं आप सबसे हम उम्मीद करते हैं कि पूरे देश का हर वर्ग हर किसान मज़दूर व्यापारी इस आंदोलन का हिस्सा बनते हुए जो दस तरीक का 12:00 se lekar 4:00 baje tak ka rail roko andolan hai usme sabhi apni apni bhagidari kare aur majbooti se usko safal banaye itna hi baaki baat pandeer saab kare mere kal lak mere naal sadna koi gal nahi hai je koi kisi tarah di vi main kehna gal baat karnwadi bajaye sarkar layi sab to wadiya tarika eh hunda hai ke arjun munde ji roz teesre din eh bayan de dende ne ki baat cheet ke liye hum taiyar hain ਬਾਤਚੀਤ ਸੇ ਬਾਤਚੀਤ ਸੇ ਹੀ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਹੋਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਕਦੋਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਬਾਤਚੀਤ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਭਜਦੇ ਆ ਗੱਲਬਾਤ ਲਈ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸਿੱਧੀ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰੇ ਸਰਕਾਰ ਔਰ ਚਿੱਠੀ ਭੇਜਣਾ ਜਦੋਂ ਚਿੱਠੀ ਆਏਗੀ ਉਦੋਂ ਮੰਨਾਂਗੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਹੈ 14 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਐਸਕੇਐਮ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਹ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ 14 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੈ ਭਾਈ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਹੰਡ ਭੰਣਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਪਸਾਲਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ મોદી ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਧਰਨ ਦੇਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਾਤਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਫੇਰ ਕਰਾਂਗਾ ਸਾਹਮਣੇ ਜੀ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਵੀਰ ਨੂੰ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਹੈ ਕਿਹਨੇ ਕਿਸ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਹਨੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਆਪਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਉਹਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਕੋਈ ਢਲੇਵਾਲ ਸਭ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਚਿੱਠੀ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਆਨ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣਾ ਜਾਂ ਉਹ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਦੋਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਗਲਤ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੂੰ ਇਹਦਾ ਤੂੰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੂੰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਜੇ ਕੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਚਿੱਟੇ